المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى صدق الله العظيم وصدق رسوله الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرت والدی و مرشدی مقتزل عالی دیگر خانوادہ ابو الولایہ مریدین معتقدین وابستگان سلسلے عالیہ قادریہ چشتیہ ابو الولایہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ بشریت کے زرد میں ہے گردوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم گناہگار بندوں پر بہت بڑا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اپنے پیارے حبیب حضرت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کا آغاز سبحان الذی سے اس لیے کیا کہ عربی زبان میں جب کوئی انوکھی چیز کو کہا جاتا ہے تو سبحان اللہ سے مخاطب کیا جاتا ہے اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کا آغاز سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انبیاء اکرام کو ایک مرتبہ عطا فرمایا ہے اور وہ سب ملا کر ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا جیسے حضرت خلیل برات گلزار تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دسترخوان پر اپنے دست مبارک پہنچا اس دسترخوان کو تندور میں بھی نہ جلی وہ بھٹی میں بھی نہ جلی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں کو زندہ کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے حضرت جابر کے دو فرزند زندہ ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مردوں کو زندہ کر کے گواہی لی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سوکھے پتوں سوکھے لکڑیوں اور کنکروں سے اپنے کلمہ پڑھوا دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پتھر پر پھینک کر پانی جاری فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری کر دیے موسیٰ علیہ السلام نے دور پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام چوتھے آسمان پر گئے تو یہ ضروری تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ملے کیونکہ آپ ان سب سے اعلیٰ ہیں نبیوں میں سب کے سردار ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے آدھے حصے کے درمیان آپ کی معراج ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ جاؤ جا کر میرے محبوب کو لے کر آؤ میں اپنے حبیب سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں اور اس بار جاؤ تو بڑے ادب احترام سے جانا اور جاتے جاتے جنت سے سواری لیتے جانا جنت سے براق لیتے جانا غور فرمانے والی بات یہ ہے کہ جبرائیل علیہ السلام پہلی مرتبہ تو نہیں جا رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحی لے کر کئی مرتبہ جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا رہا تھا پر اس بار معراج کا موقع تھا ایک معراج کی امپورٹنس تھی جس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو تاکید کیا کہ اس بار جاؤ تو بڑے ہی ادب احترام سے جانا جب جبرائیل علیہ السلام جنت میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ 70,000 غلام موجود ہیں کتنے 70,000 غلام موجود ہیں تو جب ان میں یہ بات پہنچی کہ ان میں سے کسی ایک کو آج چنا جائے گا جس پر آخری نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہوں گے تو ان میں ایک خوشی کا منظر چھا گیا اور وہ ایک ایک کر کے اپنے فن کا مظاہرہ کرنے لگے اتنے میں
जिब्राइल अलैहि सलाम की नजर जन्नत में कोने में बैठे गुलाम पर पड़ी, वो रो रही थी। आप उसके पास गए, पूछा कि क्यों रो रही हो? अल्लाह तबारक व तआला के फजल से उसने कहा कि मुझे 70,000 साल बरस पहले आखिरी नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सुना था। मुझे उस वक्त से उनके दीदार की आरजू है और मैं 70,000 साल बरस से जन्नत में हूँ, 70,000 साल बरस से रो रही। तो ये इश्क मुस्तफ़ा को उसमें जिब्राइल अलैहि सलाम ने देख कर उसको चुन लिया। जब जिब्राइल अलैहि सलाम अर्श से रूहे ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो उस वक्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे उम्मे हानी में तशरीफ़ फरमा थे। आप वहाँ आराम फरमाए। जिब्राइल अलैहि सलाम आए, देखे कि हुजरे मुबारक का दरवाज़ा बंद है, अब खटखटाना नहीं है क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने ताकीद करके भेजा है कि इस बार जब जाओ तो बड़े ही अदब एहतराम के साथ जाना। तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जिब्राइल अलैहि सलाम ने छत में एक छोटा सा सुराख किया और उस सुराख के ज़रिए आप अंदर जाते ही देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा। जिब्राइल अलैहि सलाम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक पर चूमा, कदम बोसी की। जिब्राइल अलैहि सलाम काफूर के बने थे, काफूर की ठंडक से उन काफूरी आँखों की ठंडक से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नींद नींद से बेदार हो गए। आपने अपनी आँख नहीं खोली, नींद से बेदार हो गए। पूछा कि मन कौन? तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने धीमी आवाज में फरमाया कि जिब्राइल। जब अरबी जबान में पूछा जाए कि मन कौन, तो सामने वाला कहता है कि अना मोहम्मद, अना अली, अना उमर, अना के लफ्ज का इस्तेमाल करके जवाब दिया जाता है। पर यहाँ जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अना के लफ्ज का इस्तेमाल नहीं किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मरतबे पूछा कि मन कौन, तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हर बार धीमी आवाज में कहा कि जिब्राइल। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह तबारक व तआला ने जो हुक्म फरमाया था वो फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला आपको याद फरमा रहे हैं, आपसे मुलाकात करना चाहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जन्नत से लिबास लाया गया, आपके सीने को चाक किया गया, आपके कलबे मुबारक को जमजम से धोया गया। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद अल-हराम में दो रकात नमाज अदा फरमाई। जब आप गुलाब की तरफ पढ़ने लगे, आपने गुलाब को देखा, गुलाब ने आपको देखा। जब आप गुलाब पर सवार होने लगे तो गुलाब मचलने लगा। तो जिब्राइल अलैहि सलाम फरमाते हैं कि ऐ गुलाब, तुझे पता नहीं कि कौन तुझ पर सवार हो रहे हैं, तो क्यों मचल रहा है? जन्नत से तो बड़ा रोता हुआ आया कि मुझे आखिरी नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र का बायस बनना है, मुझे उनको सवार कराना है अपने ऊपर, अब मचल रहा है। तो अल्लाह तबारक व तआला के फजल से वो गुलाब अपने दोनों हाथ जोड़ कर कहने लगा कि मेरी ये मजाक तो नहीं कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ऊपर सवार होने ना दूँ, बस मेरी ये इल्तिजा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे आज अपने सफ़र के लिए चुना है, तो कल जन्नत में भी मुझे अपने सफ़र के लिए चुने। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इस बात की गवाही दी कि बरोर कल जन्नत में भी तुझे हमारे सफ़र के लिए चुना जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गुलाब पर सवार हो गए, मस्जिद अल-हराम से मस्जिद अल-अक्सा पहुँचे तो देखा कि 124,000 पैगंबर मौजूद है, आदम से लेकर ईसा तक सब मौजूद है, सब ने आपका इस्तकबाल किया, आपने सबसे मुलाकात की, नमाज की इमामत फरमाई। फिर जब आप गुलाब की तरफ पढ़ने लगे तो देखा कि गुलाब के हाइट में तब्दीली आ गई। जब मस्जिद हराम से निकले थे तो गुलाब की हाइट कुछ और थी, और जब मस्जिद अक्सा से जब निकलने का वक्त आया तो गुलाब के हाइट में इजाफा हो गया, लंबान में इजाफा हो गया। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने एक पत्थर लाया, उस पत्थर पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कदम मुबारक रखकर आप गुलाब पर सवार हुए। चारों फरिश्तों ने आपको घेर लिया, जिब्राइल, मीकाईल, इस्राफील, इज़राइल, चारों ने घेर लिया, 70,000 फरिश्तों के मजमे ने घेर लिया। जब आप मस्जिद अल-अक्सा से आसमान की तरफ पढ़ने लगे तो होता है ना कि जब एयरपोर्ट पे अगर कोई छोड़ने आए या स्टेशन को
कोई छोड़ने आए तो जब हम ट्रेन या कोई फ्लाइट निकलती है तो हम पलट कर देखते हैं जो हमें छोड़ने आए हैं उन्हें अलविदा कहने के लिए हम देखते हैं। जब तक वो हमारी नजरों से ओझल ना हो जाए हम उन्हें पलट पलट कर देखते हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पलट कर जमीन की तरफ देखा, अंबिया इकराम की तरफ देखा, फिर देखा कि जो पत्थर पर आपने अपने कदम मुबारक रखकर दुराह पर सवार हुए थे वो पत्थर भी साथ साथ उड़ता चला आ रहा है। वो पत्थर भी साथ साथ उड़ता चला आ रहा है। आपने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि देखो जिब्राइल वो पत्थर भी उड़ता चला आ रहा है। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उस पत्थर को वही छोड़ दिया। आज साइंस भी कहती है कि मस्जिद अल-अक्सा से आसमान के दरमियान वो पत्थर मौजूद है। जब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पहले आसमान तक पहुंचे तो देखा कि पहले आसमान का दरवाजा बंद। अक्सर ऐसा होता है कि जब हम किसी को दावत देकर बुलाते हैं तो मेहमान के लिए हम दरवाजे खुले रखते हैं, उसके इंतजार में रहते हैं। अब यहाँ पर मामला कुछ और है। यहाँ पर पहले आसमान का दरवाजा बंद है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम पहुंचे, दस्तक दी, फिर जो फरिश्ता मुकर्रर किया गया था पहले आसमान के दरवाजे पर, उसने पूछा कि कौन। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि जिब्राइल। फिर पूछा कि किसके साथ आए हो, तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आया हूँ। तो फिर वो फरिश्ते ने पूछा कि खुद से आए हैं या बुलाए गए हैं, खुद से आए हैं या बुलाए गए हैं। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि बुलाए गए हैं। तो फिर दरवाज़ा खोला गया, आप पहले आसमान पर दाखिल हुए, वहाँ पर आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। बाद में जब पूछा गया कि दरवाज़ा क्यों बंद था पहले आसमान का, अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म फरमाया था कि अगर जिब्राइल मेरे हबीब के साथ आए तो दरवाज़ा खोल देना, अगर अकेले आए तो आज जिब्राइल के लिए आसमान का दरवाज़ा नहीं खुलेगा, आज जिब्राइल के लिए आसमान का दरवाज़ा नहीं खुलेगा। पहले आसमान पर आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की, चौथे आसमान पर ईसा अलैहिस्सलाम से, छठे आसमान पर मूसा अलैहिस्सलाम से, सातवें आसमान पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तमाम अंबिया इकराम से मुलाकात, हर आसमान पर एक एक नबी से मुलाकात। जब सिदरतुल मुंतहा पर पहुंचे तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब इससे आगे मैं नहीं जा सकता, इससे आगे अगर मैं जाऊँगा तो मेरे पर जल जाएंगे। तो एक शायर ने बड़ा कहा, जिब्राइल रहने दीजिए अब शौक रहनुमाई, जिब्राइल रहने दीजिए अब शौक रहनुमाई, सिदरा के आगे क्या है सरकार जानते हैं, सिदरा के आगे क्या है सरकार जानते हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ने लगे तो आपने अपने नाले मुबारक को उतारना चाहा, अल्लाह तबारक व तआला की निगाह आई कि ऐ हबीब चले आओ अपनी खड़ा में समय। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कदम मुबारक आसमान पर रखा, अर्श पर रखा, अर्श को खराब हो गया, फिर अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात हुई। अब यहाँ आशिकान मौला अली रज़ियल्लाहु तआला के लिए बहुत खुशी की बात है। जब अल्लाह तबारक व तआला ने पर्दों में जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम कलाम किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने मौला अली रज़ियल्लाहु तआला की आवाज़ में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम कलाम किया। फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात की, रात और नियाज की बातें हुई, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आपको 50 नमाजों का तोहफा अता फरमाया। जब जिब्राइल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ ला रहे थे छठे आसमान पर मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तोहफे में क्या मिला, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 50 नमाजें मिली। मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मुझे अपनी उम्मत का एक्सपीरियंस है और उस एक्सपीरियंस से मैं कहता हूँ कि आपकी उम्मत 50 नमाजें नहीं पढ़ पाएगी, आपकी उम्मत 50 नमाजें नहीं पढ़ पाएगी। ये बात आप अल्लाह तबारक व तआला से कहकर कम कर पाएंगे। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर अल्लाह तबारक व तआला के कारनामे में हाजिर होते हैं, हाजिर होते हैं और अल्लाह तबारक व तआला से इल्तिजा करते हैं, अर्ज फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला 5 नमाजें कम कर देता है। फिर आते हैं, फिर मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है, पूछते हैं कि कितने
ईसाई रहे सलाम भी थी जिनको सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी बनाया गया। ये मेराज उस बुराक की थी जिस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हुए। ये मेराज उस पत्थर की थी जिस पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना कदम रखे तो वो उड़ने लगा। सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोमिन के लिए नमाज उसकी मेराज है। सरकार क्या फरमाते हैं कि मोमिन के लिए नमाज उसकी मेराज है। नमाज की पाबंदी करनी चाहिए। नमाज तो देखें फर्ज है कि नहीं?